मुख्यमंत्री भूपेन्द्र पटेले महत्वनो निर्णय कर्यो छे। सीएम पोताने मळेली भेट सोगातोनी हराजी करशे। हराजीमांथी उत्पन्न थनार नाणा सचिवालयना कर्मीओनी दीकरीओना अभ्यास माटे वपराशे, जेने लई सीएमए तोषखानानी भेट सोगादोनो सर्वे करवा अधिकारीओने सूचना आपी छे। महत्वनुं छे के पीएम मोदी आ प्रणाली नगरमां वाहन व्यवहार मंत्री एक बैठक योजी लांबा समयथी धारासभ्यो मंत्रीने पत्र लखी तेमना पड़तर प्रश्नो सहित एसटी बसनी सुविधा मामले रजूआत करी हती। वाहन व्यवहार मंत्री रजूआत करनार धारासभ्योने बोलाव्या हता अने तेमनी साथे एसटी बसनी मांगणी सहितना मुद्दे चर्चा करी। सूत्रों मुजब वाहन व्यवहार मंत्री ने कुल 127 फरियादों मळी हती, जेमां केटलाक धारासभ्योए तेमना विस्तारमां समयसर बस न आवती होवानी फरियाद करी हती। भारत में पहला ऑटोमेटिक व्हीकल फिटनेस टेस्टिंग स्टेशन 18मीए प्रारंभ थशे। राज्यना गृहमंत्री हरसंघवी द्वारा कामरेजना वलथाण खाते तेनुं उद्घाटन करवामां आवशे। आ अंगे बीएनडी एजेंसीना संचालक भावेशे जणाव्युं के आ एक पीपीपी मॉडल ऑटोमेटिक व्हीकल फिटनेस टेस्टिंग स्टेशन हशे। सौराष्ट्र यूनिवर्सिटी में आंतरिक जूथवाद मामले डॉक्टर कलाधर आर्याए इंचार्ज कुलपति डॉक्टर गिरीश भीमाणी ने पड़कार फेंक्यो छे। सिंडिकेट पर दूर करायेल डॉक्टर कलाधर आर्याए कहू के तबला में निष्णात न होवाथी मने रागद्वेष थी दूर करवामां आव्यो छे। यूनिवर्सिटी में घणा लोको निष्णात होवा छतां तेओनी सामे कोई पगला लेवामां आवता नथी। गुजरात विधानसभा अध्यक्ष शंकर चौधरीए जणाव्युं हतुं के विधानसभा शुरू थाय ते पहेला चूंटायेला धारासभ्योना प्रशिक्षण वर्ग 15 અને 16 તારીખે રાખવામાં આવ્યા છે। 10 જેટલા અલગ અલગ વિષય પર આ પ્રશિક્ષણ વર્ગ ચાલશે। વધુમાં જણાવ્યું હતું કે નવા ધારાસભ્યે પત્ર લખવા માટે પણ ક્યારેક ટેકનિકલ વાતનું ધ્યાન રાખવાનું હોય છે। દરેક ફિલ્ડમાં આ પ્રકારે પ્રશિક્ષણ આપવામાં આવે છે ત્યારે ચૂંટાયેલ જનપ્રતિનિધિ સંવિધાન અને નિયમોના જાણકાર થાય તે જરૂરી છે। બુધવારે મોરબી નગરપાલિકાનું જનરલ બોર્ડ યોજાશે। શહેરી વિકાસની નોટિસનો જવાબ આપવાનો મુદ્દો સૌથી અગત્યનો છે। 16 ફેબ્રુઆરીએ જવાબ રજૂ કરવાની અંતિમ તારીખ છે। જવાબ ન મળે તો સરકાર એકપક્ષીય નિર્ણય લે તેવી શક્યતા જોતા જનરલ બોર્ડ બોલાવાયું છે। મહત્વનું છે કે ઝૂલતા પુલ દુર્ઘટના મુદ્દે પાલિકાને બેદરકાર ગણી સુપરસીડ કરવા મામલે સરકારે જવાબ માંગ્યો છે। સુરતમાં શહેર ટ્રાફિક પોલીસે ડરવિના બેફામ ચલાવતા લક્ઝરી ચાલકોને મેમો ફટકાર્યો છે। શહેરમાં ટ્રાફિકની સમસ્યામાં અસર વધારો થયો હોવાથી ટ્રાફિક પોલીસે જાહેરનામું ભંગ કરતા લોકો સામે કાર્યવાહી કરી હતી। અમદાવાદમાં કોર્પોરેશન દ્વારા ટેક્સ વસૂલવાની કામગીરી બુધવારથી હાથ ધરવામાં આવશે, જે થકી કોર્પોરેશનને 1,500 કરોડથી વધુ આવક થવાની સંભાવના છે। કોર્પોરેશનને 3,000 કરોડથી વધુનો ટેક્સ લેવાનો બાકી નીકળે છે। છેલ્લા 20 વર્ષથી ઘણા મિલકતધારકો એવા છે જેમણે ટેક્સ ભર્યો નથી। કોર્પોરેશન સોશિયલ મીડિયા, ફોન મેસેજ અને ટોલ નગારા વગાડી લોકોને પ્રોપર્ટી ટેક્સ ઝડપી ભરવા માટે અપીલ કરશે। ટેક્સ મુદ્દે કોર્પોરેશનના અધિકારીઓ સાથે બેઠક મળી હતી। 15 ફેબ્રુઆરીથી 31 માર્ચ એમ 45 દિવસમાં જો કોઈ પણ ટેક્સની રકમ ભરશે તો તેઓને વ્યાજ ભરવાની જરૂર નહીં પડે અને માત્ર મૂળ રકમ ભરવાની રહેશે। ભરૂચની જંબુસર નગરપાલિકા સહિતના વિસ્તારોમાં વિજિલન્સની ટીમે દરોડા પાડી 54 લાખથી વધુની વીજ ચોરી ઝડપી છે। ડીજીવીસીએલની વિજિલન્સની ટીમે 119 ગેરકાયદેસર કનેક્શન આવેલું છે। ખેડૂતો આ નદીમાં નાના મશીન મૂકી પાઇપલાઇન દ્વારા પોતાના ખેતરોમાં પાણી લઈ રહ્યા છે। ઘઉં, ચણા, મકાઈ, પાપડી, તુવેર અને લીલા શાકભાજીના પાકને પાણી આપી રહ્યા છે। સાંતલપુરના મઢુત્રા નજીકથી પસાર થતી કેનાલ ઓવરફ્લો થતા ખેડૂતો ઉપર આફત આવી પડી છે। સાંતલપુરમાં નર્મદા કેનાલની હલકી ગુણવત્તાની કામગીરીને લીધે અવારનવાર કેનાલો ઓવરફ્લો થઈ રહી છે, જેના કારણે કેનાલની આજુબાજુના ખેતરોમાં પાણી ફરી વળતા ખેડૂતોને નુકસાન સાથે હાલાકી ભોગવવાનો વારો આવતો હોય છે। ત્યારે પુનઃ એક વખત સાંતલપુરના મઢુત્રા નજીકથી પસાર થતી કેનાલ ઓવરફ્લો થયા અને 48 કલાકથી વધુ સમય વીત્યો, છતાં તંત્રએ કોઈ પગલાં લીધા નથી। હજુ પણ પાણીનો પ્રવાહ ચાલુ રહેતા ખેડૂતોના વાવેતર કરાયેલા પાકોમાં નુકસાન ભોગવવાનો વારો આવતો હતો। ઉમરગામના 7થી વધુ ગામ અને જીઆઈડીસીમાં જળ સંકટ ઉભા થવાની શક્યતા છે। વારોલી નદીમાં મહારાષ્ટ્રના ડેમમાંથી વરસાદી પાણી આવે છે, જેનો ઉપયોગ ઉમરગામના ઉદ્યોગોને મળે છે, પણ ચેકડેમ પર તિરાડો પડી જતા મોટાભાગનું સંગ્રહિત પાણી દરિયામાં વહી ગયું છે। લોકો માટે નદીનું પાણી જીવાદોરી સમાન હોવાથી સિંચાઈ વિભાગ ચોમાસા પહેલા ચેકડેમનું સમારકામ કરે તેવી માંગ ઉઠી છે। જળસંચય યોજના ઉનાળામાં લોકોને ફાયદો કરાવે છે, પરંતુ સ્થાનિક તંત્રની નબળી કામગીરીથી તમામ બાબતો નિરર્થક સાબિત થઈ છે। અમદાવાદ જિલ્લા શિક્ષણ અધિકારી શહેરી વિસ્તારની કચેરી દ્વારા ઓફિસમાં આવતા મુલાકાતીઓ માટે એક નવતર પ્રયોગ હાથ ધરવામાં આવ્યો છે। કચેરીની બહાર પુસ્તક પરબ એટલે કે નાની લાઇબ્રેરી તૈયાર કરવામાં આવી છે, જેમાં 2,000 જેટલા પુસ્તકો મૂકવામાં આવ્યા છે। લોકો પોતાના વેઇટિંગના સમયમાં અહીં રહેલા પુસ્તકોનું વાંચન કરે અને તેમને કંઈ નવું જાણવાની તક મળે તે હેતુથી પુસ્તક પરબની શરૂઆત કરવામાં આવી છે।
गुजरात यूनिवर्सिटी में एनएसयूए विरोध नोंधाव्यो। डिग्री वेरिफिकेशन कामगिरी खानगी कंपनी ने सौंपाता एनएसयूए विरोध दर्शाव्यो। डिग्री वेरिफिकेशन 20 दिवस थया छतां विद्यार्थियों ने सर्टिफिकेट मळ्या नथी तो खानगी कंपनी फी वधु लई कामगिरी न करती होवाना एनएसयूए आक्षेप कर्या छे। तेमां 3 दिवस में वेरिफिकेशन करी आपवानी वात पण पोकळ साबित थई छे। हजु पण 200 थी वधारे अरजीओ पेन्डिंग पड़ी छे। कोरोना में अनाथ बनेला बाळकोना सहायने आंकड़ा में आवेली विसंगतता ने लईने कांग्रेसे सरकार पर प्रहार कर्या छे। कांग्रेस आक्षेप करता जणाव्युं के क्यांक ने क्यांक सरकार द्वारा आंकड़ा छुपाववामां आव्या छे। अनाथ बाळक ने सहाय आपवामां सरकार ने कोई रस नथी। नोंधनीय छे के वर्ष 2021 में विधानसभा गृह में कोरोना में अनाथ बनेल बाळकोनी 27674 अरजी आवी हती। तेमांथी सरकारे 20970 अरजी मंजूर करी हती। तेवी ज रीते हवे राज्यसभानी वात करीए तो गुजरात में अनाथ बाळकों माटे 342 अरजी आवी हती, जेमांथी 208 अरजी मंजूर करवामां आवी छे। जामनगर पुलिस हेडक्वार्टर में जरूरियातमंद लोगों माटे लोन मेळो योजायो हतो। जरूरियातमंद लोगों ने ओछा व्याजदरे धिराण मळी रहे ते हेतुसर लोन मेळो योजायो हतो, जेमां रेन्ज आईजी अशोक यादवे जणाव्युं के पुलिस इन्कमटेक्स अने ईडी ने साथे राखी व्याजखोरो विरुद्ध कार्यवाही कराशे। लोन मेळामां राजकोट रेन्ज आईजी अने पुलिस महानिरीक्षक अशोक कुमार यादव, जामनगर एसपी पेमसुख डेलू सहित उच्च अधिकारीओ हाजर रह्या हता। सूरत में कॉलेज विद्यार्थियों ने वेलेंटाइन डे निमित्ते पीएम मोदी ने भेट अर्पण जो उजवणी करी हती तो बाळकोए माता पिता ने फुलहार पहेरावी चरण स्पर्श करी वेलेंटाइन डे उजवणी करी हती। अमदावादना सोला भागवत में वेलेंटाइन दिवसे अनोखो प्रयोग कर्यो छे। सोला भागवत में लोकोए गाय ने भेटी ने काउहक डे की उजवणी करी हती। गाय ने भेटी ने अनेक बीमारी दूर थती होवानुं लोकोनुं कहेवुं छे तो नाना बाळक थी लई तमाम लोकोए काउहक डे की उजवणी करी हती। सूरत में महिला तीजा माले थी नीचे पटकाता करुण मौत निमजू थू। घर में बालकनी में टेबल मूकी सफाई करती महिला नीचे पटकाई थी। तीजा माले नीचे पटकाता महिला घटनास्थले मौत थयुं हतुं। महिला ने मौत ने कारण परिवार में मातम छवायो छे। समग्र बनाव सीसीटीवी में कैद थता पुलिस तपास हाथ धरी छे। बारडना तलोद पाटिया पास ट्रक चालके राहदारी ने टक्कर मारता मौत निमजू थू। इजाग्रस्त राहदारी ने 108 मार्फते होस्पिटल खसेड़वामां आव्यो हतो। साटंबा पुलिस घटनास्थले पहुंची ट्रक चालक ने झड़पी वधु कार्यवाही हाथ धरी छे। पुलिस ने प्राथमिक तपास में मृतक राहदारी कपड़बंधना अलवा गामना होवानी माहिती प्राप्त थई छे। वेरावळना जाणीता डॉक्टर अतुलभाई चक आपघात मामले केशोदना रघुवंशी समाजे आक्रोश व्यक्त कर्यो छे। केशोद रघुवंशी समाजे डॉक्टर ने आपघात करवा मजबूर करवाना मुद्दे बैठक योजी हती। बैठक में रघुवंशी समाजे डॉक्टर चक ने श्रद्धांजलि अर्पण करी सुसाइड नोट में लखेल नामना शख्सो विरुद्ध तटस्थ तपासनी मांग करी हती। तेमज डॉक्टर ने आपघात मामले तेमना परिवार ने न्याय मळे ते माटे बाइक रेली योजी मामलतदार अने डेप्यूटी कलेक्टर ने आवेदन पत्र आप्युं हतुं। जूनागढ़ विसावदर में जीआरडी जवाने स्पर्धात्मक परीक्षाओं की मुश्किलों ने कारण आपघात कर्यो छे। जीआरडी जवान सात पाना की सुसाइड नोट लखी जीवन टूंकाव्यु हतुं। जुनियर क्लार्क की परीक्षा रद्द थता जीआरडी जवान हताश थयो हतो। माता पिताए अने बहने खूब संघर्ष कर्यो परंतु ते माता पिता ने मदद नहीं करी शके एम जीआरडी जवाने सुसाइड नोट में उल्लेख कर्यो छे। आणंदना रावली गाम में परणीता रहस्यमय मौत निपजू थू। सासरियाए परणीता मृतदेह ने परिवार ने जोवा न दीधो और दफन विधि करी हती जेथी परणीता मौत अंगे परिवारजनों ने शंका जता पुलिस फरियाद नोंधावी हती। पुलिस से समग्र घटना की गंभीरता समझी कब्रस्तान में पुलिस बंदोबस्त साथ परणीता मृतदेह बहार काढ्यो हतो। पुलिस मृतदेह ने पेटलाद सिविल हॉस्पिटल पीएम अर्थे खसेड़वामां आव्यो ज्यां पेनल डॉक्टरे परणीता ने गळे फांसो खाध्यो होवानुं जणाव्युं हतुं। पेटलाद पुलिस सासरियाए पुलिस की जाण बहार अंतिम विधि केम करी ते दिशा में तपास शुरू करी छे। वाडज में प्रेम लग्न की लालच आप दुष्कर्म आचरनार दगाबाज प्रेमी विरुद्ध प्रेमिका फरियाद नोंधाई। प्रेम संबंध बनावी वेलेंटाइन डे रोज आरोपी सगाई करी और दुष्कर्म हाजरी संबंध तोड़ी देता युवती की फरियाद ने लई पुलिस आरोपी की शोधखोल शुरू करी छे। कौन छे दगाबाज प्रेमी तेनी शोधखोल शुरू करी छे। सूरत मोटा वराजा में परणीता आपघात केस मामले परिवार न्याय की मांग साथ पुलिस कमिश्नर ने द्वार खखड़ाव्या छे। मोनिका विकरी आपघात केस में पति सहित आरोपी विरुद्ध हत्या की कलम में उमेरो करवामां आवे तेवी मांग परिवारे करी छे। पीड़िता की आत्महत्या नहीं परंतु हत्या करवामां आवी छे तेवा बेनरो साथे परिवारे पुलिस कमिश्नर कचेरी परिसर में शांतिपूर्ण रीते देखाव कर्या हता। वडोदरा करजण भरताड़ा टोलनाका पर थयेल मारामारी मामले पुलिस भाजप युवा मोर्चा प्रमुख प्रवीणसिंह अटालिया की धरपकड़ करी थी। भरताड़ा टोलनाका पर बे दिवस अगौ थयेल मारामारी मामले करजण पुलिस मथके फरियाद नोंधाई थी। पुलिस एनसी अटालिया ने झड़पी कोरोना टेस्ट करावी वधु तपास हाथ धरी छे।
राजकोट में सरकारी वकील महेश जोशी पर हुमला करने की घटना सामने आई है। हुमला में महेश जोशी ने इजा पहुंचता सारवार अर्थे सिविल हॉस्पिटल खसेड़वामां आव्या था। मळती माहिती मुजब अनीश जुड़ेजा नामना शख्से हुमला कर्यो हतो। वकील महेश जोशीए न्यू कॉलेजवाड़ी में सरकारी जमीन पर दबाण कर ईंडा की लारी चलावता अनीश जुड़ेजाए सामे अरजी करी थी जेनो खार राखी हुमला कर्यो हतो। शख्से अगाउ पण वकील ने धमकी आपी हती। हाल इजाग्रस्त वकील ने सिविल हॉस्पिटल दाखिल करवामां आव्या छे। थरादना शिवनगर में बेजूत वच्चे अथड़ामण सर्जाता सात लोग गंभीर रीते घवाया था। तमाम इजाग्रस्तों ने सारवार अर्थे सरकारी हॉस्पिटल खसेड़वामां आव्या हता। त्यारे मारामारी की समग्र घटना सीसीटीवी में कैद थी है जेमां बेजूतना लोग गड़दापाटू तेमज धोका लाकड़ी जेवा हथियारों वडे मारामारी करी रह्या छे। अथड़ामण में एक महिला सहित सात लोग ने इजा पहुंची है। बनाव ने लई थराद पोलीसे वधु तपास हाथ धरी छे। हिम्मतनगर में बेजूत वच्चे उग्र बोलाचाली बाद पत्थरमारो थयो। शहर वणजार आवास में बाइक चलावा बाबते बोलाचाली थी हती। बनाव ने लई बी डिविजन पुलिस घटनास्थले पहुंची कार्यवाही हाथ धरी परिस्थिति ने नियंत्रण में लीधी हती। पालनपुर रेलवे स्टेशन पर महिला पास थी पर्स ली अजाण्य शख्स फरार थयो हतो। जोधपुर मांद्रा सूर्यनगरी ट्रेन में महिला मुसाफर नो दागीना भरेल पर्स ने लई फरार थयो हतो। रूपया 8.53 लाख दागीना ने चोरी करी फरार थयेल शख्स विरुद्ध महिलाए फरियाद नोंधावी हती। फरियाद ने आधार रेलवे पुलिस शख्स की शोधखोल शुरू करी छे। वडोदरा शहर एलसीबी झोन 4 की टीमें घरफोड़ चोरी करी फरार महिला ने झड़पी पाड़ी है। सूरतना उमरा विस्तार में घरकाम करती मूल राजस्थान की महिलाएं घर में रोकड़ सहित सोना दागीना लई फरार थी थी। सूरत में चोरी ने अंजाम आपी महिला वडोदरा पहुंची थी। घर मालिके फरियाद नोंधाता वडोदरा एलसीबी झोन 4 टीमें बातमी मळता वडोदरा मंगल बजार में महिला ने झड़पी थी। एलसीबी पुलिस महिला पास थी दागीना सहित रोकड़ सहित कुल 7,90,240 मुद्दा माल जप्त करो। सूरतना नाना बराछा सीमाड़ानी अनाजनी दुकान में गैस सिलिंडर ब्लास्ट तथा आग फाटी निकली थी। दुकानदार गैरकायदेसर रीते गैस रिफिलिंग धंधो करते हतो। ज्यां गैस रिफिलिंग करता समय सिलिंडर ब्लास्ट थयो। ब्लास्ट में रिफिलिंग करता कुल 5 व्यक्ति इजाग्रस्त थया हता जेमां एक शख्स गंभीर इजाग्रस्त थता सारवार अर्थे खसेड़वामां आव्यो हतो ज्यां तेनुं मोत निपज्युं हतुं। तलाला तालुकाना गुंदरण गामनी सीमाथी हथियार बनावानी मिनी फेक्टरी झड़पाई है। एसओजी की टीमें आरोपी कब्जा में तलवार फरसी धारिया चाकू और देशी बंदूक सहित मुद्दामाल झड़पी आरोपी की धरपकड़ की है। गुंदरण गामनी सीमा काळीधार विस्तार एक मकान में दरोडो करता पुलिस पण चौंकी उठी थी। एटली मात्रा में हथियार जखीरो मळी आव्यो हतो। बनासकांठा में शिक्षण जगत ने लजवतो बनाव सामे आव्यो छे। लीलाधर गामनी प्राथमिक शाळाना शिक्षक पर विद्यार्थीनीओए मोबाइल में अश्लील वीडियो बतावता होवानो आक्षेप करवामां आव्यो छे। बनावले लई ग्रामजनोए शाळा में एकत्र थई शिक्षक की बदली करवानी मांग करी हती। हाल शिक्षण विभागे वधु तपास हाथ धरी छे। गुजरात युनिवर्सिटीना पूर्व प्रोफेसर पीपी प्रजापतिना फोटा साथे वोन्टेडना बेनर लाग्या छे। पीपी प्रजापति और प्रोफेसर रंजन भट्ट सामे पुलिस फरियाद नोंधाई छे। बंने प्रोफेसर पुलिस पकड़ थी दूर छे। नोंधनीय छे के पीपी प्रजापति पर 23 लाख की आर्थिक उचापतना आक्षेप छे। त्यारे युनिवर्सिटी कैम्पस में पूर्व प्रोफेसर प्रजापति वोन्टेड होवाना बेनर लाग्या छे। सुरेन्द्रनगर लीमड़ी में खनिज विभाग की गाड़ी में तोड़फोड़ करने की घटना सामने आई है। कोलसा और रेती खनिज माफियाओ द्वारा हमला करवामां आव्यो हतो जेमां कर्मचारी इंजर्ड थया होवानुं चर्चाई रह्युं छे। समग्र बनाव ने लईने पुलिसे तपास हाथ धरी छे। सांतलपुर रण में मीठू पकवता अगरियाओं ने रण में हटावा की घटना सामने आई है। सांतलपुर रण में परंपरागत और लीज धारक अगरियाओं ने गैरकायदेसर मीठू पकवता भूमाफियाओं डर सतावी रह्यो छे। त्यारे वन विभागे अगरियाओं ने कोई हैरानगति नहीं करवामां आवे तेवी हैया धारणा आपी हती। सरकारी चोपड़े नोंधायेल अगरियाओ सामे कोई पगला नहीं लेवाय तेवुं जणाव्युं हतुं। सूरतना सलाबतपुरा में हाथ में तलवार ली आतंक मचावनार बे आरोपी की पुलिस धरपकड़ करी छे। आरोपी पास थी तलवार और अन्य घातक हथियार पण कब्जे करवामां आव्या छे। ज्यारे बे शख्सों ने वोन्टेड जाहेर करवामां आव्या छे। सलाबतपुराना आंजणा फार्म नजीक असामाजिक तत्वोए आतंक मचाव्यो हतो। हाथ में खुली तलवार और घातक हथियार ली केटलाक शख्सोए सरा जाहेर लोकोमां पोतानी धाक जमावानो प्रयास कर्यो हतो। गांधीनगर में वेलेंटाइन डे मनाता युवक युवती पर बजरंग दल कार्यक्रमों द्वारा हमलो कराया हो तो पाटनगर सेंट्रल विस्टा गार्डन में बजरंग दल कार्यक्रमों दादागिरी करता दौड़धाम मची थी। हिम्मतनगर में बेजूत वच्चे उग्र बोलाचाली बाद पत्थरमारो थयो हतो। शहर वणजारावास में बाइक चलावा बाबते बोलाचाली थी थी। बनाव ने लई बी डिविजन पुलिस घटनास्थले पहुंची कार्यवाही हाथ धरी परिस्थिति ने नियंत्रण में लीधी थी।
आणंद में डुप्लीकेट मार्कशीटो बनावी अभ्यास माटे विदेश मोकलवाना पकड़ायेला कौभांडनो रेलो वडोदरा पहोंच्यो छे। जेमां आणंद एसओजीए कौभांडना सूत्रधार निशीतना वडोदराना रहेठाण अने ऑफिसे दरोडो पाड़ी वधु मार्कशीटो कब्जे करी छे। चांगा खाते आवेल चारुसट कॉलेज पासेना लोटस प्राइम कॉम्प्लेक्समां यूके मोकलवा माटे डुप्लीकेट डॉक्यूमेंट बनावी आपवामां आवता होवानी विगतोने पगले आणंद एसओजीए 3 दिवस पहेला दरोडो पाड्यो हतो। पोलीसे दुकानमांथी रौनक हिमांशु पटेल ने झड़पी पाड्यो हतो। पोलीसे दुकानमांथी बोगस मार्कशीट कब्जे करी हती। त्यारबाद आणंदना देवेंद्र पटेल ने पण झड़पी पाड्यो हतो। बंने आरोपीनी पूछपरछने आधारे वडोदराना मकरपुरा विस्तारमां रहेतो निशीत पटेल मास्टरमाइंड होवानुं खुलता पोलीसे तेने पण दबोची लीधो हतो। पोलीसे कुल अलग अलग राज्योनी कुल 189 बनावटी मार्कशीट तेमज सरकारी संस्थाना 16 असल सर्टिफिकेट कब्जे कर्या हता। सूरतमां सस्तामां सीमेंट अपावाना नामे पूर्व विपक्षी नेताना पुत्र साथे छेतरपिंडी थई हती। दिल्हीना बे ठगबाजोए खोटी ओळख आपी पूर्व विपक्ष नेताना पुत्र पासेथी रूपिया 6.60 लाखनी रकम पड़ावी लीधी हती। छेतरपिंडीनी जाण थता नेता पुत्रए साइबर क्राइममां फरियाद नोंधावी हती। बंने शख्सोए दिल्हीना नामे ठगाई करी हती, जेमां दिल्ही पोलीसे बिहार नालंदाथी बंने शख्सोने झड़पी पाड्या हता। बंनेना ट्रांसफर वॉरंटथी धरपकड़ करी वधु तपास हाथ धरी छे। सूरतना वराछामां छेतरपिंडीनो भोग बनेल वेपारीओए तमाम मुद्दामाल परत करवामां आव्यो हतो। वेपारीओनो विश्वास केळवी करोड़ोनी किंमतना हीरा लई शख्स फरार थयो हतो। ते बाद सुरेन्द्रनगरथी आरोपीने झड़पी हीरा अने दागीना सहित कुल रूपिया 7.46 करोड़नो मुद्दामाल कब्जे कर्यो हतो। कोर्टनी कार्यवाही बाद तमाम मुद्दामाल सूरत डायमंड एसोसिएशन हेठळ तेरा तुष्क अर्पण कार्यक्रम राखवामां आव्यो हतो, जेमां समग्र पोलीस टीमनुं पण सन्मान करायुं हतुं।